3, some useful functions. Okay, first of all, what is a function? Functions are predefined formulas that can be used to perform the calculations. Okay, predefined formulas that can be used to perform calculations. Then there is a structure or the parts of the function. Two parts, arguments and structure. Structure means? Structure means? Better, structure means the total structure of the function in which we have the function name and its arguments. Arguments means the values which are given in bracket. जो हम फंक्शन को पास करते हैं और फंक्शन उसके ऊपर कैलकुलेशन करता है. जैसे हमने सम इज इक्वल टू दिया a1 colon a6 इज अ आर्ग्यूमेंट विच इज पास्ड टू द फंक्शन सम. सम फंक्शन विल डू द टोटल एंड गिव अस द रिजल्ट. ठीक है, अंडरलाइन करते जाओ. आर्ग्यूमेंट्स आर द वैल्यूज पास्ड टू द फंक्शंस यूजिंग व्हिच फंक्शन कैरीज आउट सम टास्क. Then structure of the function begins with function name followed by opening parenthesis. Parenthesis means brackets, round brackets. Followed by opening parenthesis, argument for the function separated by comma or a colon. Then closing parenthesis. And every function name or formula starts with an equal to sign. नोट डाउन कर सकते हो स्ट्रक्चर और दिस इज इक्वल टू फंक्शन नेम ब्रैकेट आर्ग्यूमेंट्स. ठीक है, फंक्शन नेम कैन बी सम मिन मैक्स काउंट. आपने अभी इतने ही करे हैं, आज हमने फंक्शन और करने. ठीक है, आर्ग्यूमेंट्स द वैल्यूज विच आर पास्ड टू द फंक्शन on which the calculation will be performed by the function. Now, common functions, aapne sum function kar liya. This function adds the numbers given in a range. Sum function, it's not compulsory ki main sirf usme range de rahi hu. Sum is equal to sum bracket. Hum usually aise dete hain, a colon a 10 range de di. We can give use comma also here. How? Is equal to sum bracket a1 comma a5 comma b7 b8 f7. You can give any random cell references. It will add the numbers. Is equal to plus के साथ भी चलेगा, that will be formula. Is equal to a1 plus a5 plus b7 plus b8 plus f7, that is a formula. Function में you can give range, you can give single values, random values separated by comma. You can give multiple range also. How? In every function, not only sum, in every function. Is equal to sum, मैं example sum के ले रही हूँ. A1 colon A10 comma C1 colon C10. So it will add all the numbers from A1 to A10, C1 to C10 and then give the result. You can have as many range or as many values by using comma, separated by comma. Main yahan pe ye bhi kar sakti hu, comma H6. दो रेंज दे दी, एक सिंगल डिजिट दे दी, इट इज ऑल्सो करेक्ट. ठीक है, क्लियर है? हाँ जी सक्षम, क्या करवाया मैंने अभी? वहां पे मैंने करने के लिए बोला ही नहीं है. हाँ तो यहाँ देखो ना, नोट डाउन करो ना रफ कॉपी पे, नोट्स बनवा रही हूँ. हाँ, तीनों का टोटल आया. ठीक है, सिमिलरली ऑल दीज कैन बी यूज इन प्रोडक्ट एवरेज मीन मैक्स, सब में ऐसे आर्ग्यूमेंट्स जा सकते हैं. ओके, नेक्स्ट फंक्शन इज एवरेज.
एवरेज फंक्शन रिटर्न्स द एवरेज ऑफ द आर्ग्यूमेंट्स, लेट मी सम अप ऑल द नंबर्स डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ आइटम्स, जितनी मर्जी रेंजेस दे सकते हैं, ठीक है? मल्टीप्लाई क्यों डालोगे, फंक्शन नंबर सेम है, सम है, एरर आएगा, बिल्कुल एरर आएगा, ठीक है? जब फंक्शन नेम यूज कर लिया तब ऑपरेटर यूज नहीं होने, ठीक है? अरिथमेटिक ऑपरेटर्स यूज नहीं होने. फंक्शन विल डू द कैलकुलेशन यूजिंग द आर्ग्यूमेंट्स विच आर पास्ड टू इट. आर्ग्यूमेंट्स मींस द वैल्यूज विच आर गिवन इन ब्रैकेट्स, ओपनिंग एंड क्लोजिंग पैरेंथेसिस, ठीक है? नाउ एवरेज फंक्शन, इट विल रिटर्न द एवरेज. Arguments can be either number or names or arrays or references. Names means name of the range. We will do ki how we can give the name to the range. Next is count function. Count function counts the number of cells that contains numbers. Ye maine kal bataya tha. Count function will return only, will count the number of cells having numeric values within the list of arguments. Here also we can give a multiple range, we can give single range, we can give multiple single random cell numbers, cell references. Okay. Next is your count A. Count A. Count function will return only numeric values. Count A will calculate all the values which are given in a cell. Empty cells ko chhod ke, चाहे वो कैरेक्टर है चाहे वो नंबर है, सबको काउंट करें. दिस रेफर्स टू काउंट ऑल फंक्शन, काउंट ऑल फंक्शन दैट सिंपली काउंट्स द नंबर ऑफ एंट्रीज, द नंबर ऑफ वैल्यूज इन द लिस्ट ऑफ आर्ग्यूमेंट्स. फॉर एग्जांपल कैलसी यूज कर रही हूं मैं साथ साथ, इज इक्वल टू काउंट, ठीक है? रेंज दे दी मैंने, इज इक्वल टू काउंट बी टू कॉलन ई टू, ठीक है? इट विल गिव मी थ्री. क्यों? क्योंकि न्यूमेरिक वैल्यूज कितनी थी? थ्री. मैंने काउंट लिखा था, काउंट ए, काउंट ऑल हो गया. ए का मतलब ऑल. हाँ जी, दोनों फंक्शन का डिफरेंस आ गया ना, बी टू कॉलन ई टू. क्लियर? हाँ जी, क्लियर हुआ डिफरेंस? अब सपोज करो मैंने यहां पे काउंट फंक्शन लगाया, काउंट क्या नहीं लगा, इज इक्वल टू काउंट, मुझे नेम कैलकुलेट करने हैं कितने हैं, सपोज इज इक्वल टू काउंट मैंने लगाया बी टू कॉलन बी फाइव, तो इट विल गिव मी जीरो. बट अगर कैरेक्टर वैल्यूज लेनी है तो आई कैन यूज द काउंट ए, तो फोर. काउंट विल कैलकुलेट ऑल द न्यूमेरिक एंट्रीज इन अ सेल, काउंट ए विल कैलकुलेट ऑल द एंट्रीज इन अ सेल, ठीक है? ओके, अब सपोज करो मैंने यहाँ पे एक वैल्यू मिस कर दी, डिलीट, डिलीट डायलॉग बॉक्स आ रहा है, डिलीट कंटेंट डायलॉग बॉक्स, इन दिस वी आर हैविंग डिलीट ऑल, और आई कैन सेलेक्टिवली डिलीट द, आई वांट टू डिलीट द टेक्स्ट, आई वांट टू डिलीट द नंबर्स, आई वांट टू डिलीट डेट एंड टाइम, आई वांट टू डिलीट ओनली फॉर्मूलास, कमेंट्स, फॉर्मेट्स और ऑब्जेक्ट्स. एक्सक्यूज मी मैम. यस बेटा. मैम कल आपने टेस्ट में डिलीट सेल डायलॉग बॉक्स डाला था, वो इससे अलग था ना? डिलीट कंटेंट, हाँ वो अलग था, डिलीट कंटेंट आना है, वैसे क्वेश्चन में डिलीट कंटेंट आना है. ओके मैम, आपने डिलीट सेल डाला था, चेक कर लेते सेल इसमें है नहीं है, होगा शायद, होगा, वो भी होगा. ओके
अब अगर सपोज काउंट फंक्शन में देखो, काउंट का रिजल्ट क्या हो गया, टू, ब्लैंक एंट्रीज इग्नोर. काउंट ए का रिजल्ट क्या हो गया, थ्री, अगेन ब्लैंक एंट्रीज इग्नोर. सिर्फ फिल्ड वैल्यूज विल बी काउंटेड, कि कितने सेल में वैल्यू फिल्ड है. समटाइम्स ये होता है कि हमने डाटा एंट्री कर रहे हैं, किसी यूजर का, जितने स्टूडेंट्स है, कोई कॉलम ऐसा जिसमें किसी किसी की वैल्यू डालनी है, जैसे बस का है, बस का यस डालना है या नहीं डालना, तो मुझे सिर्फ काउंट करने किसके आगे यस लिखा है, तो कितने बच्चे बस वाले हैं, बाकी सबका ब्लैंक है, तो मुझे सिर्फ यस वाली वैल्यूज काउंट करनी है, तो ब्लैंक एंट्रीज विल बी इग्नोर. ओनली वैल्यूज सेल्स विच आर हैविंग वैल्यूज दे विल बी काउंटेड. क्लियर? काउंट ए फंक्शन क्लियर है? अंडरलाइन कर लो. इट रेफर्स टू काउंट ऑल द वैल्यूज गिवन इन एन आर्ग्यूमेंट. हाँ जी, लास्ट फंक्शन, इज इट क्लियर? ओके, मैक्स फंक्शन. मैक्स फंक्शन विल रिटर्न हाईएस्ट नंबर, लार्जेस्ट वैल्यू गिवन इन द सेट ऑफ नंबर्स. मैक्स ए, नाउ इट इज मैक्स ए, रिटर्न्स द मैक्सिमम ऑफ अ लिस्ट ऑफ आर्ग्यूमेंट इंक्लूडिंग टेक्स्ट एंड लॉजिकल एंट्रीज. मैक्स फंक्शन विल वर्क ओनली ऑन नंबर्स. मैक्स ए विल वर्क ऑन बोथ नंबर्स एंड टेक्स्ट, बट रिजल्ट जो प्रैक्टिकली आप देखोगे तो वो सेम आएगा. व्हाई? बिकॉज टेक्स्ट नंबर इज ट्रीटेड एज जीरो. फंक्शन अवेलेबल है, फंक्शन अवेलेबल है. सपोज मैंने यहां दिया, ठीक है, रेंज दे दी, 56 आ गया, मैक्स 56 आ गया. अगर मैक्स ए भी देंगे तो भी 56 आए. ठीक है, मैक्स और मैक्स ए का रिजल्ट सेम आएगा, बट मिन का रिजल्ट डिफरेंट हो जाएगा. कैरेक्टर, बिकॉज कैरेक्टर इज ट्रीटेड एज जीरो, तो वो जीरो रिटर्न करेगा मिन ए, अगर आपकी रेंज में कोई टेक्स्ट वैल्यू है तो. अभी आपके लिए यूज नहीं है, बट मैथमेटिक्स में या किसी को स्टैटिस्टिकल कैलकुलेशंस में कुछ एनालिसिस करते वक्त हो सकता है जरूरत पड़ती है. ठीक है, फंक्शंस आर अवेलेबल इन एप्लीकेशन. मेन रेंज इट विल गिव 67, बट अगर हम मिन ए यूज करेंगे विद सेम रेंज B5:E5 इट विल गिव मी 0. ठीक है, अंडरलाइन कर लो बुक्स में. मिन फंक्शन रिटर्न्स द स्मॉलेस्ट नंबर इन द सेट ऑफ वैल्यूज. मीन ए फंक्शन इज सिमिलर टू मैक्स ए एक्सेप्ट इट कंप्यूट्स द मिनिमम वैल्यू इन प्लेस ऑफ मैक्सिमम वैल्यू. एक्स वैल्यू इज ट्रीटेड एज जीरो, दैट इज व्हाई मीन फंक्शन विल रिटर्न जीरो. मीन ए फंक्शन विल रिटर्न जीरो इफ द आर्ग्यूमेंट्स आर हैविंग द टेक्स्ट वैल्यूज. नेक्स्ट इज इफ फंक्शन. इफ ये अभी तक आपने नहीं किया एक्सेल में, किया हुआ है? इफ कंडीशन हमने प्रोग्राम्स में करी है, प्रोग्राम्स में करी है. इफ कंडीशन क्यू बेसिक में करी है. हाँ, क्यू बेसिक में करी है, सेम वैसे ही यहाँ पे. अब यहाँ पे क्या जरूरत है? लिसन, आपको देखो जरूरत कहाँ पड़ेगी. मुझे ग्रेड पास और फेल काउंट करना है. ठीक है, अभी टॉपिक्स रहते हैं. मैंने अभी यहाँ पे टोटल लगा लिया सम, मैंने सब्जेक्ट्स का टोटल करके रिजल्ट आ गया मेरे पास. ठीक है, ये मेरे पास स्टूडेंट्स का रिजल्ट है. मुझे काउंट करने है कि कितने, कौन से बच्चे पास है, कौन से बच्चे फेल है. आई वॉन्ट टू टाइप पास और फेल डिपेंडिंग ऑन द टोटल. इफ द टोटल इज ग्रेटर देन 150 टाइप करे सेल में पास, इफ द टोटल इज लेस देन 150 टाइप करे फेल. ठीक है, तो वो कंडीशन अभी हम यहाँ एक्सेल में लगा सकते हैं. एवरीवन प्लीज स्टॉप टॉकिंग. इफ ब्रैकेट, हाँ
भी करने पड़ेंगे, ठीक है। इफ ब्रैकेट टेस्ट, टेस्ट मींस कंडीशन, पहले कंडीशन देंगे, सेमी कॉलन फर्स्ट वैल्यू, दैट मींस व्हेन द कंडीशन इज ट्रू फर्स्ट वैल्यू विल बी टाइप इन द सेल, सेमी कॉलन सेकेंड वैल्यू, इफ द कंडीशन इज फॉल्स द सेकेंड वैल्यू विल बी डिस्प्लेड। इट कुड बी वैल्यू जो मैं डिस्प्ले करवानी है, इट कुड बी सम कैलकुलेशन, इट कुड बी एनी एक्शन दैट वी वॉन्ट टू डू। नाउ फर्स्ट मैंने लगा दिया कंडीशन, इफ एफ टू इज ग्रेटर देन 150, नजर आ रहा है सबको, जूम इतना काफी है अब, ठीक है। इफ कंडीशन आ गई ब्रैकेट में F2 यानी 135 ग्रेटर देन 150 सेमी कॉलन, मुझे डिस्प्ले करवाना है पास, सेमी कॉलन फेल, ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। 50 बच्चे हैं, सबका पास फेल लिखना है कि कौन सा बच्चा पास है कौन सा फेल है, कंडीशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, इफ कंडीशन सेमी कॉलन वैल्यू देन अगेन सेमी कॉलन सेकेंड वैल्यू, ऐसे ही आता है, सिंटेक्स में प्रॉब्लम नहीं है। हाँ? नहीं नहीं Maybe. कंडीशन में डबल कोट्स नहीं लगेगा, एक्सेल में लगते हैं, ठीक है। इफ कंडीशन, ठीक है, सेमी कॉलन वैल्यू इफ इट इज कंडीशन इज ट्रू एंड सेमी कॉलन वैल्यू इफ द कंडीशन इज फॉल्स। अब मैं इसको ड्रैग कर लेती हूँ, सपोज यहाँ पे, ठीक है। सिंटेक्स क्या है, इफ कंडीशन ब्रैकेट में टेस्ट कंडीशन, क्या चेक करना है, किसके बेस पे रिजल्ट होना चाहिए, ठीक है। सेमी कॉलन वैल्यू इफ द कंडीशन इज ट्रू, सेमी कॉलन वैल्यू इफ द कंडीशन इज फॉल्स। तो वो कंडीशन ट्रू होने पे फेल आ जाएगा, फर्स्ट वाली ट्रू है सेकंड वाली फॉल्स है, हमेशा फर्स्ट वैल्यू आफ्टर द सेमी कॉलन इट इज ट्रू, सेकंड सेमी कॉलन के बाद फॉल्स, ओके। अब आपकी बुक्स में देखो एग्जांपल्स दी हुई हैं, सिंपल टेक्स्ट भी दिया हुआ है और आपके पास कुछ कैलकुलेशन भी दी हुई है, मुझे अगर कंडीशन ट्रू है तो इसमें मल्टीप्लाई करना है, कंडीशन फॉल्स है तो डिवाइड करना है, तो दैट कैन ऑल्सो बी डन, ठीक है। जैसे सपोज करो मैंने यहां कंडीशन दे दी, इफ एफ टू इज ग्रेटर देन 150 सेमी कॉलन लेट्स ट्राई, ग्रेस मार्क्स देने हैं सपोज, चेक करो मैंने क्या दिया, इफ कंडीशन, ठीक है, सेमी कॉलन, मैंने मैसेज डिस्प्ले नहीं करवाया पास और फेल का, मैंने क्या किया, अगर आपके मार्क्स 150 से कम है तो उस मार्क्स में 50 ऐड कर दो। एग्जांपल दे रही हूँ, एनी कैलकुलेशन डन इन प्लेस ऑफ डिस्प्लेइंग द टेक्स्ट ओनली, यस धीरेन। मैम फर्स्ट जो कंडीशन दी है एफ टू ग्रेटर देन 15, मैम उसमें वो डबल कोट्स लगाना जरूरी नहीं है, नहीं है, नहीं है, वहां पे डबल कोट्स नहीं लगाने, इट वाज गिविंग मी एन एरर, ठीक है। इफ कंडीशन सेमी कॉलन देन वाली स्टेटमेंट है, इफ कंडीशन देन एल्स करते थे ना, तो फर्स्ट सेमी कॉलन के बाद समझो देन है, सेकंड सेमी कॉलन के बाद एल्स है, ठीक है।
मैंने अभी सिर्फ देन वाली स्टेटमेंट दी है, एल्स वाली दी नहीं है, चाहिए नहीं। मैंने सिर्फ एक कंडीशन दी है कि अगर मार्क्स 150 से ग्रेटर है देन ऐड 50 मार्क्स। सपोज ग्रेस मार्क्स देने कि मेरे पास रेंज है कि चलो ठीक है 150 से कम मार्क्स है 50 ऐड कर दो। ओके, तो वी कैन डू एनी कैलकुलेशन। सेमी कॉलन मैं ये भी कर सकती हूँ, F2 - 10। अब क्या हुआ, ग्रेटर है तो 50 ऐड कर दो, लेस है तो माइनस कर दो, कुछ भी कर सकते हो। मैं अगर हम इसमें डॉलर मार्क लगाएंगे, अब एक अब ठीक है सिंबल लेस देन का लगा दिया, अगर 150 से कम है तो 50 ऐड कर लो, ग्रेटर है तो माइनस कर। मैम यस सिरेन, मैम अगर हम इसमें डॉलर एफ डॉलर टू लगाएंगे तो फिर कॉपी करेंगे तो उससे वो चेंज नहीं होगा? हाँ, कॉपी करने पे एवरी टाइम एफ टू ही चेक होगा, उसका कॉपी करने का फायदा नहीं है। ठीक है, दैट वी विल डू। हाँ क्या अगर हमने एक ही दी है, एल्स वाला पार्ट नहीं दिया, कंडीशन ट्रू होने पर एक्शन हो गया, फॉल्स होने पे कोई एक्शन नहीं। ठीक है, सपोज करो मैंने इसी पे लगाना है, ये देखो हम इसको ड्रैग कर देंगे। अब जिसके मार्क्स 150 से प्लस है माइनस 10 हो रहे हैं, और जिसके मार्क्स 150 से कम है उसमें 50 ऐड हो रहे हैं। ठीक है, आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जांपल कि आप वैल्यू डिस्प्ले करवा सकते हो, टेक्स्ट डिस्प्ले करवा सकते हो, कैलकुलेशन के लिए फॉर्मूलाज दे सकते हो कि ट्रू होने पे ये करे, फॉल्स होने पे ये करे, दोनों चीजें हो सकती। ठीक है, ओके, नाउ आई एम इंसर्टिंग अ कॉलम, आई एम काउंटिंग एवरेज और परसेंटेज इज इक्वल टू दिस डिवाइडेड बाय सपोज 300 मल्टीप्लाइड बाय 100, मेरी परसेंटेज आ गई। ठीक है, आपके मार्क्स की टोटल निकाले तो परसेंटेज निकालते हैं ना, डिवाइडेड बाय टोटल मार्क्स इनटू 100, ये मैंने परसेंटेज निकाली। ओके, नाउ आई एम गोइंग टू यूज काउंट इफ, काउंट इफ बुक में नहीं है, ये एक्सेल में भी है, एंड माइंड इट ये फंक्शंस बहुत ज्यादा यूजफुल हैं और हम यूज करते हैं इनको आपकी रिजल्ट शीट बनाने के टाइम। Listen, अब काउंट इफ की जरूरत क्यों पड़ेगी? आई वॉन्ट टू काउंट हाउ मेनी स्टूडेंट्स गॉट 90% मार्क्स, ग्रेटर देन 90%। आई वॉन्ट टू काउंट कि हाउ मेनी स्टूडेंट्स आर गेटिंग मार्क्स ग्रेटर देन 90%। ठीक है, या हाउ मेनी स्टूडेंट्स आर गेटिंग मार्क्स लेस देन 40%, सो दैट आई कैन डिफरेंशिएट देम। तो ग्रेटर देन मुझे काउंट तो करना है, अब क्या काउंट करना है, ग्रेटर देन 90 का मार्क्स कितने हैं, बट कंडीशन के साथ काउंट कर रहे हैं, तो काउंट फंक्शन और इफ फंक्शन दोनों कंबाइन हो, काउंट इफ, काउंट करो डिपेंडिंग ऑन कंडीशन। ठीक है, काउंट इफ रेंज सेमी कॉलन कर लेते हैं मार्क्स में क्या एरर आ रही है, अभी तो पहले फॉर्मूला में, बिकॉज इसके सिंटेक्स एक्सेल के सिंटेक्स से थोड़े से डिफरेंट है। ठीक है, लिसन ये देखो मार्क्स इंक्रीज कर दिए, टोटल रिजल्ट देखना कैसे अपडेट हो रहा है, इधर भी 65 टोटल परसेंटेज सब चेंज हो गया। अब काउंट इफ में देखो चेंज हो गया, टू हो गया, अब यहाँ पे काउंट इफ लगा हुआ है। ठीक है, दिखा रही हूँ, चलो एक ही अभी कम है। ठीक है, तो काउंट ऑफ काउंट इफ वो काउंट कर रहा है कि हाँ ग्रेटर देन 90 जो है वो फ्री है।
क्लियर सिंटेक्स काउंट इफ ब्रैकेट ब्रैकेट में रेंज किसको काउंट करना है रेंज रेंज ऑफ द सेल्स किसकी वैल्यूज काउंट करनी है सेमी कॉलन डबल कोट्स में कंडीशन किस कंडीशन के बेस पे कैलकुलेट काउंट करना ठीक है सपोज लेस देन 40 वाले काउंट करने हैं नहीं वो तो सिंपल नहीं उसमें नहीं लगेगा काउंट इफ से चल जाएगा वो काउंट इफ से चल जाएगा वो ठीक है ये देखो इज इक्वल टू काउंट इफ ब्रैकेट सेल कौन से हैं रेंज ले ली एच टू कॉलन एच फाइव सेमी कॉलन पास अभी फिलहाल सारे पास आ रहा है ना क्योंकि पास की कंडीशन क्या थी ग्रेटर देन 150 वाले पास हैं तो यहाँ पे नकाउंट इफ आ जाएगा मार्क्स फिर से चेंज कर देते हैं अब देखो काउंट इफ में कितने आ गए पास वाले 3 आ गए पास वाले देखो 3 काउंट हो गए ठीक है रफ कॉपी पे नोट डाउन हो गया काउंट इफ इधर भी 2 हो गया ना ठीक है काउंट इफ इधर भी 2 हो गया काउंट में सम कैसे निकालेंगे काउंट फंक्शन यहाँ काउंट करेगा सम फंक्शन सम करेगा दो अलग अलग फंक्शन है हाँ जी नोट डाउन हो गया सबका हाँ जी सिंटेक्स काउंटिफ का काउंटिफ का सिंटेक्स नहीं है ना आपकी बुक में काउंटिफ पैरेंथेसिस ब्रैकेट में रेंज सेमी कॉलन कंडीशन काउंटिफ पैरेंथेसिस यानी ब्रैकेट रेंज ऑफ सेल्स सेमी कॉलन कंडीशन यहाँ पर टेक्स्ट के टाइम कंडीशन क्या हो गई मुझे वैल्यूज चेक कर रहा है पास वैल्यू को चेक कर रहा है ठीक है यहाँ पर हमने कंडीशन ग्रेटर देन लगानी थी जहां पे 2 लगाया है यहाँ पे कंडीशन दे दी थी ग्रेटर देन 90 ठीक है क्लियर है हाँ जी नितेश एरर आ रही है कोई हाँ आ रही हाँ जी ऑनलाइन स्टूडेंट्स एनी डाउट टिल नाउ
एवरीवन इन एक्सेल फटाफट वैल्यूज टाइप करो, सॉरी कैलसी में, कैलसी में फटाफट कुछ वैल्यूज टाइप करो. वी आर गोइंग टू यूज एब्सोल्यूट रेफरेंसिंग एंड रिलेटिव रेफरेंसिंग. टू सेल टू कॉलम्स में कुछ नंबर्स ऐड करो. Okay, I'm entering a few values. Okay, I'm मैंने अभी फॉर्मूला लगाना है इसलिए वैल्यूज डाल दी, बाकी चीजें बाद में डाल दें. बैठे रहो. ओके, हियर आई एम गोइंग टू यूज अ रिलेटिव रेफरेंसिंग. आई एम एडिंग बी टू प्लस सी टू. ठीक है, बी टू प्लस सी टू. When I copy this formula, the cell reference automatically changes. Yes, Dipanshi, which topic we are doing? Very good. Now I'm copying the formula here. B2 plus C2 hai. मैंने इसको कॉपी किया कंट्रोल सी के साथ, पेस्ट कर दिया H2 में जाके. तो फॉर्मूला क्या बन गया? F2 प्लस G2. F2 प्लस G2. कैसे? दिस इज रिलेटिव रेफरेंसिंग. हम यूजुअली क्या करते हैं, डाउनवर्ड्स या लेफ्ट इकट्ठा करते हैं तो हमें पता चल जाता है ये आ रहा है. बट अगर अलग अलग रेंडम सेल में कहीं इसको कॉपी करके लेके जाते हैं तो सेल एड्रेस ऑटोमेटिकली चेंजेस. कैसे? यहां पर क्या था, डी से पहले दो सेल आ रहे थे, B2 C2. तो एच में कॉपी किया तो एच के पहले वाले दो सेल उसने उठा लिए, F2 एंड G2. ठीक है, कहीं पर भी अगर सपोज मैंने इसको यहां से कॉपी किया, मैंने इसको कहीं और किसी भी सेल में ले गए, अब क्या बन गया? G31 H31. अकॉर्डिंग टू द पहले सेल की जो रिलेटिव आपकी आ रही है प्लेसमेंट, दैट इज रिलेटिव रेफरेंस. हाँ, जहां पर है, जहां पेस्ट हुआ उसके वहां पे उसने पहले दो कॉलम कर दिए. क्लियर? ओके, दिस इज रिलेटिव. नाउ आई एम कमिंग टू द एब्सोल्यूट. आई हैड गिवन हियर अ वैल्यू 10. Everyone pay attention here. Now is equal to this divided by A1. ठीक है, अगर मैंने इसको ड्रैग किया तो क्या होगा, A2, A3, A4. I want कि हर एक में A1 रहे, तो क्या लगाएंगे, $A$1. अब चेक करो, D3 डिवाइडेड बाय $A$1.
बी फोर रिलेटिव है, बी चेंज हो रहा है, एब्सोल्यूट ए वन वैसे ही रह रहा है। अब सपोज करो मैं इसको सेलेक्ट कर रही हूँ, कॉपी कंट्रोल सी, आई एम टेकिंग इट सम अनदर प्लेस, पेस्ट, क्या हुआ, जी फोर एच फोर से पहले जी फोर आ गया क्योंकि यहाँ पे ई टू से पहले डी टू था, तो एच फोर से पहले जी टू जी फोर आ गया, डिवाइडेड बाय अगेन डॉलर ए डॉलर वन, दैट इज एब्सोल्यूट रेफरेंस। ओके दैट्स ऑल फॉर टुडे। अटेंडेंस किसने नोट डाउन करनी है? इफ शी इज एब्सेंट देन और सुबह से किसने ली है? किसी ने नहीं ली, क्यों बेटा? अगर एक बच्चे को ड्यूटी मिली है वो एब्सेंट है तो कांट यू टेक द ड्यूटी?